back to my YouTube channel Tanisha Alik. I am Tanisha Jaiswal, first professional MBBS student in RDSMC Ayodhya. So aaj mere saath hai Priyanka Verma. So hello everyone, myself Priyanka Verma. I am second year dropper. I scoring 654 marks with all India rank 3732. आज ये बताएगी हमें importance of sleep cycle throughout our NEET preparation phase, क्योंकि हम सोचते हैं कि हमें ज़्यादा पढ़ना है तो we will sacrifice our sleep, जो कि कारण बनता है selection ना होने का भी. ऐसे मेरे one of the drop year में मैंने sleep को sacrifice करने की कोशिश की थी, जिसकी वजह से मुझे panic attack भी आया था and हाँ, productivity बहुत कम हो गई थी. So without any further ado, let's get started. Throughout your NEET preparation, जो एक साल का तुम्हारा फेज था NEET preparation का, उसमें तुमने on and on average कितने घंटे की sleep ली है रोज? मैं 6 to 6 and 5 लेती थी. 5 to 6 hours of sleep every day. हाँ. रात को मतलब एक साल लेती थी कि दोपहर में भी कुछ rest time होता था तुम्हारा? नहीं, मैं मतलब रात में throughout लेती थी 6 to 5 to 6 hours. एंड बीच में एक दिन ऐसा भी होता था जिस दिन मैं अच्छी नींद लेती थी, मीन 7 to 8 hours वाली. हाँ. दिन में शॉर्ट नैप लेती थी. शॉर्ट नैप कितने हैं? मीन्स 3 to 4 times आई थी. मतलब जब भी तुम्हें एग्जॉस्टेड फील हो रहा हो पढ़ते पढ़ते, मेरा भी ऐसे ही था, पढ़ते पढ़ते बहुत एग्जॉस्टेड फील होता था तो ये नहीं सोचते थे कि यार इतना घंटा सो लिए हैं, 10-15 मिनट का नाप हो जाता था. वो एक्चुअली इम्पॉर्टेंट भी होता है माइंड को सिंक करने के लिए कि अभी क्या क्या तुमने पढ़ा है. Before moving forward in the video, first of all, I want to wish you guys happy Diwali, and I want to tell that this Diwali Memo NEET is coming with great offers and deals for all their users. Do you want to know how much discount they give? Watch till end to know more. We all know Memo NEET has questions framed from each line of NCERT for biology and for physics. It has a special solid PYQ preparation content along with 30 years of PYQ question and their solution. Memo NEET has questions similar to PYQ because it has framed similar questions as PYQs so that you can practice the same work method multiple number of times. Memo NEET also contains India's largest NCERT based test series, which contains questions 100% from NCERT, unlike other tests. The weightage is so accurately determined based on past 30 years questions. Okay, and why it is called as India's largest test series? Because it has no limits. You can give unlimited tests, 100% NCERT based questions. The best thing about this app is you can give subject wise as well as topic wise tests. But for that, you need to have the subject wise subscription for physics, chemistry and biology. They have added 3000 plus assertion reason questions and multiple statement questions directly from line by line NCERT as per the format of NEET 2022, which is likely to be repeated in NEET 2023 as well. So they are offering a grand sale, Diwali sale, which is valid from 22nd of October 12 a.m. to 26th of October 12 a.m. This Diwali, they are offering 50% off on all their packages. Means you're gonna save a lot and lot of money. You will have to pay only half the price for any package that you purchase. This offer is applicable for only first 300 users who will install the app from the link in the description and buy the course. Okay, all the coupon codes will be displayed itself in the app. You can choose and avail the discount of 50% on any package that you purchase. So why would you like to miss this amazing deal on this Diwali from amazing app? And if you are a regular user of this app, so it's time to upgrade it, guys. So moving back to the video. और मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगी कि तुम्हारा पॉइंट ऑफ
क्या है इस पे, जो बच्चे सोचते हैं कि कम सोने से हम दिन में ज्यादा पढ़ लेंगे, क्योंकि मेरा भी एक समय तक यही था थिंकिंग। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। अगर आप कम स्लीप लोगे तो माइंड इनएक्टिव होता है और हेडेक होता है ऑल टाइम, वो आपको फील भले ही ना हो बट वो चीज होता है। तो यही है, आपको एक अच्छी डीप स्लीप बहुत ज्यादा नेसेसरी होती है प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, तो एक अच्छी डीप लेनी चाहिए हमको डिप्रेशन टाइम में जरूर। अच्छा, एग्जाम के एक दिन पहले का तुम्हारा स्लीप साइकिल बताना, तुमने कितने घंटे नींद लिया था, और नींद आता भी नहीं है कितने लोग को, तो आता नहीं है। तो मैंने ये सोचा था कि मतलब मैं दिन में पढ़ूंगी अच्छे से, थोड़ा देर तक पढ़ूंगी, तो रात में थकान ज्यादा होगी तो शायद मेरे को नींद लग जाए। हाँ। तो मैंने यही किया था, मैंने उस दिन बायो पूरी रिवाइज की, और भैया ने बोला था कि मत रिवाइज करना, आराम से जो तुमको करना है करो और रात में सो जाना। तो मैं इसलिए हो नहीं रहा था, तो दिन में मैंने बायो पढ़ लिया दोनों बुक्स को, मतलब थॉरली रिवाइज किया ऐसे ऐसे। फिर मेरे को रात में थकान हो गई थी, तो मुझे 10 अप्रोक्स मुझे नींद लग गई, क्योंकि मैं बहुत एग्जॉस्टेड थी उस दिन। बट सुबह उठने के बाद कंडीशन मेरी खराब हुई थी पेपर के दिन, उसका मतलब ये था मेरे को फीवर हो गया था, हेडेक हो रहा था एग्जामिनेशन डे वाला दिन। हाँ, तो मुझे रिग्रेट भी हो रहा था कि मैं काश ना पढ़ी होती, शायद इसी वजह से मेरे को थकान की वजह से शायद फीवर हुआ था। तो वही है, मतलब उस दिन भी फीवर था तो ऐसे ही दवा लेके मैंने। मेरा तो एक चीज़ है कि तुम एग्जाम के एक दिन पहले बहुत प्रॉपर स्लीप लेके जाना, बहुत ही ज़्यादा प्रॉपर। मैंने एक ड्रॉप ईयर में रात भर पढ़ाई की थी, उस समय प्रिपरेशन अच्छा नहीं था, एंड रात भर पढ़ने की वजह से भी और ज़्यादा गंदे नंबर आए थे, क्योंकि माइंड ऑब्वियसली इनएक्टिव हो गया था, थक गया था, एग्जामिनेशन हॉल में बैठते ही नींद आ रही थी। तो ऐसी गलती तुम लोग मत रिपीट करना। अच्छा, कुछ बच्चों का प्रियंका ये कंप्लेन होता है कि मुझे बहुत ज़्यादा नींद आती है 8 to 10 आवर्स एवरी डे, तो उन्हें क्या करना चाहिए, उन्हें तुम क्या एडवाइस दोगे? यार, मैं तो यही बोलूँगी कि अगर आपका ड्रीम है अच्छा, कि अच्छे मेडिकल कॉलेज में जाना है, तो वो चीज़ आपको सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी। और अगर आपने अपने आपके माइंड में ये चीज़ सर्व कर लिया है कि हाँ मुझे अच्छे मेडिकल कॉलेज में जाना है, तो वो नींद कहीं ना कहीं खुद ही चली जाती है, कम हो जाती है डेडिकेशन के वजह से। हाँ, मतलब यार, लेकिन 8 hours इस मैक्सिमम स्लीप जो तुम्हें लेना चाहिए, अगर तुम उससे ज़्यादा ले रहे हो तो ऑब्वियसली वो सही नहीं है। आप इसी टेबल भी ले सकते हो, उसको आप नीचे बिछा कर पढ़ सकते हो, बट मोस्ट ऑफ द टाइम आप बेड पे पढ़ना अवॉइड करो, एक्टिव पोस्चर पे रहो, मतलब ऐसे बैठ के पढ़ोगे तो नींद कम आती है। हाँ। और इंटरेस्ट लाओ यार, सब्जेक्ट में इंटरेस्ट लाओगे तो भी नींद कम आती है। वही चीज़ है। और किसी बच्चे होता है ना कि जब फीवर होता है, बुखार होता है, तो जानबूझ के पढ़ते हैं ताकि दिन वेस्ट ना हो, उसकी वजह से और 2-3 दिन ज़्यादा। तो ऐसा नहीं है कि रोज़ तुम्हें 6 से 8 घंटे नींद रहती लेनी है, जब तुम्हें फीवर हो, जब तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा हो, तो तुम ज़्यादा भी ले सकते हो, है ना। आराम से आप ले सकते हो, क्योंकि आप प्रॉपर नींद लोगे तो आप जल्दी ठीक हो जाओगे, जल्दी रिकवर करोगे, फिर तुम्हें आगे के टाइम बचेंगे। तो नींद को बहुत ऐसे हेक्टिक नहीं समझना है, जितना रिक्वायर्ड उतना लो, नाप लो, अच्छे से पढ़ाई करो, बस। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ये बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है बच्चों का कि मैं रात भर पढ़ूँ, दिन में सोऊँ, या दिन में पढ़ूँ रात को सोऊँ, ये क्या है, ये क्या मतलब, तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू से क्या, रात को सोना चाहिए रात को पढ़ना चाहिए? अगर मेरी माने तो मुझे तो रात में सोना ही पसंद है, क्योंकि रात सोने के लिए बनी होती है, और मैं रात में जो है अच्छी नींद लेती थी, और दिन में मतलब मैं पूरा यूटिलाइज करती थी अच्छे से। तो यही है, और रात में उतना माइंड एक्टिव भी नहीं होता है, अगर आप शुरू से रात में ही पढ़ते हो तो भी मतलब रात में माइंड एक्टिव ही थोड़ा होता है, वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। तो इसमें ऐसे मैं नहीं कहूँगी कि इसका ही बात मानो या मेरा ही बात मानो, मैं भी रात को मोस्ट ऑफ द टाइम सोती ही थी। तो तुम जब एक्टिव हो तुम तब पढ़ो, बट नींद को सेक्रीफाइस नहीं करना है, 6 to 8 hours नींद एवरी डे तुम्हें लेना ही लेना है, और नींद को लेके ना पैनिक मत हो, बट जितना टाइम बचा है उसको अच्छे से यूटिलाइज करो। सो थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, होप तुम्हारा स्लीप साइकिल से रिलेटेड सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो गए होंगे, मैंने ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स कवर करने की कोशिश की है।
सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. और इस प्लेलिस्ट में जाके इसके साथ बनाया हुआ और भी तुम वीडियोस देख सकते हो. इट विल बी रियली हेल्पफुल फॉर यू ऑल. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. स्टे ट्यून्ड. बाय.